हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल कुकू लाइफ स्टाइल। आप सब कैसे हो? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे, है ना। तो गाइज मेरा जो गला है वो पूरा बैठ चुका है, बुरी तरह से बैठ चुका है, क्योंकि यहाँ पे 3-4 दिन से कंटिन्यू बारिश हवा ये सब हो रहा है। उससे पहले बहुत तेज मतलब बहुत गर्मी था, तो मैंने क्या किया, कोल्ड ड्रिंक पी ली और ठंडा ठंडा खरबूजा तरबूजा जो भी होता है उसको फ्रीज में रखा था और इतना ठंडा ठंडा उसको भी खा लिया। तो उससे क्या हो गया कि मेरा गला पूरी तरह बैठ गया। तो एनीवेज शायद कुछ दिन लगेगा ठीक होने के लिए, तो आवाज़ भी मोटी मोटी आ रही होगी। तो एक छोटा सा वीडियो था, मैंने सोचा कि फटाफट इसको बना के मैं रख दूँगी। तो जैसे ही मैं एडिट करके इसको जल्दी से जल्दी पोस्ट करूँगी। इस समय जो भी कपड़े वपड़े हैं ना, जितने भी सूट थे, जो भी कपड़े हैं ना, वो सारा मतलब फिट ही नहीं हो रहा है। और गाउन मेरे पास बहुत सारे हैं, वो भी फिट ही नहीं हो रहा है। सो मैंने कुछ लिए हैं, बहुत ही चीप प्राइस में मैंने गाउन लिए हैं, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। और पहले भी मैंने 2-4 गाउन लिए थे, उसके मैंने वीडियो नहीं बनाया और सोचा कि इसका मैं ज़रूर बनाऊं। और जब आप प्रेग्नेंट होते हो तो गाइस आपको कंफर्टेबल जिसमें लगता है वो पहनना चाहिए। कुछ कुछ लोग बहुत ही टाइट टाइट कपड़े पहनते हैं, जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। आप कंफर्टेबल खुला खुला आप अगर प्रेगनेंसी में कैरी करते हो तो वो थोड़ा सा कंफर्टेबल क्या बहुत कंफर्टेबल लगता है ना। वो कलेक्शन दिखाती हूँ, बहुत सुंदर सुंदर है और आई लव इट। और जब से प्रेगनेंसी स्टार्ट हुई है मैं हमेशा लूज़ कपड़े ही पहनना प्रीफर करती हूँ, क्योंकि टाइट कपड़े तो वैसे भी मैं पहले कभी कंफर्टेबल नहीं थी, तो लूज़ कपड़े ही मुझे बहुत पसंद है। तो गाइस सबसे पहला है ये, आई होप आपको कलर भी आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा, ब्लू कलर का है। ये है गाइस, इसका जो डिज़ाइन है ना, देख सकते हैं गले में ये है। और जो ये गाउन है, ये गाउन नहीं बोल सकते, ये एक नायरा कट है, जो कि आप इसको प्लाजो के साथ या लेगिस के साथ सिंपल आप कैरी कर सकते हो। तो इसका जो गले का जो डिज़ाइन है मुझे बहुत अच्छा लगा था। सो एक तो ये है, ठीक है, ये नायरा कट है, जो कि आजकल बहुत ही चल ही रहा है, सभी लोग नायरा कट पहनते हैं। नेक्स्ट है ये येलो कलर का, और इसका भी जो गले में है ना, उसका गोल में है और इसका भी गोल में है, पर थोड़ा सा हल्का सा डिज़ाइन अलग है। तो ये भी नायरा कट का है, ये भी नायरा कट ही है ये। तो बहुत कंफर्टेबल है गाइस, बहुत बहुत ज़्यादा लूज़ है, ऐसा नहीं है कि ये फिटिंग होगा। सो ये है एक। थर्ड है ये इस कलर का है, सिंपल है ये ना, वो आप बोल सकते हैं कि फ्रॉक टाइप गाउन है और काफ़ी अच्छा घेर है, और ये भी है साइड में, मतलब आप बांध भी सकते हो, नहीं भी बांध सकते हो। तो ये बिल्कुल सिंपल सा है, बहुत ही ज़्यादा हल्का है और बहुत खुला खुला है, तो ये भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। सो नेक्स्ट है ये, शायद ब्लू कलर के शायद दो हो गए। ये भी सेम डिज़ाइन है, इसका बटन सेम है और ये भी बहुत खुला खुला है ऐसा, और इसका भी सेम है। तो गाइज मैंने लिए थे 2 नायरा कट वाले और 2 फ्रॉक टाइप गाउन लिए थे, बस मैंने 4 लिए। और दुपट्टा, मुझे पहले दुपट्टा कैरी करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि बार बार दुपट्टे को संभालो, ये सब इट्स नॉट पॉसिबल फॉर मी कि दुपट्टे कैरी करो। बट इस समय दुपट्टा कैरी करना बहुत ज़रूरी है और बहुत ऑकवर्ड फील लगता है अगर आप दुपट्टा कैरी ना करो तो मैंने ये दुपट्टा लिया सॉरी गाइस, दुपट्टा लिया है जो कि वीडियो में पता नहीं क्या दिख रहा है, ये पीच कलर का है और नीचे से कुछ ऐसा डिज़ाइन है, ये कुछ ऐसा है। और ना क्या था कि मुझे ना सिंपल दुपट्टे पसंद है, जिसमें कोई डिज़ाइन ना हो और कोई ऐसा लटकन फटकन ना हो, पर मेरे हस्बैंड को ये पसंद आया ये लटकन, तो उन्होंने बोला ये ले लो, तो मैंने ये ले लिया। तो एक है पीच कलर का और एक है वाइट कलर का, सिंपल शिफॉन का ही है, और ये भी बहुत ज़्यादा चीप अच्छे रेट में मिला, देख सकते हैं यहाँ पर टैग चिपका है इसका।
तो इसका भी सेम पैटर्न है, इसका भी लटकन है। तो ये जो लटकन है मेरे हस्बैंड को अच्छा लगा तो मैंने ले लिया। सो ये दुपट्टे हैं, और दुपट्टे तो मेरे पास बहुत सारे हैं, गाउन भी बहुत सारे हैं, पर वही है ना, कुछ कुछ गाउन पहन पहन के ना बोर हो गई, तो सोचा कि 2-4 मैं और ले लेती हूँ, ताकि कुछ महीने और हैं तो वो कट जाएंगे, और अगर ये बाद में ढीला भी होगा तो इसको आप फिटिंग करके भी आप इसको पहन सकते हैं। और मेरा बॉडी ऐसा है ना कि ज़्यादा मोटापा इतनी जल्दी नहीं होता है, नॉर्मल ही स्टेज में रहती हूँ। सो गला बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा है गाइस, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि बहुत कम बात करूँ, पर सोचा कि इस बार एक ये वीडियो डालना था, फटाफट मैं डाल देती हूँ। और मैंने पुरानी साड़ियों का भी एक गाउन मतलब तैयार किया है, उसका एक सिल के आ गया है, एक सिल ही नहीं है, मतलब पता नहीं कब सिल के वो देगी, कह रही थी वो कह रही थी वो जल्दी दे देगी, और जैसे ही वो दे देती है उसका भी मैं वीडियो बना के डालूँगी। और सिंपली घर में पहनने लायक है, सिंपल डेली पर्पस के लिए है ये। सो तो यही था। और जो भी प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं मैं उनसे यही कहती हूँ कि आपको जो कंफर्टेबल लगता है आप खुले खुले कपड़े पहने, टाइट ना पहने, जिससे थोड़ा सा बॉडी को थोड़ा आपके रिलैक्स हो, जिससे आपकी बॉडी को थोड़ा रिलैक्स हो, है ना। सो एनीवेज, तो यहाँ तो बारिश, कभी धूप, ये सब हो रहा है, तो मौसम बदल रहा है, तो हेल्थ भी बदल ही रहा है सबका, जैसे मेरी तरह बिल्कुल गला बिल्कुल बैठ गया है। सो आपको ये आज का मेरा ब्लॉग कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। कुकू लाइफस्टाइल, बहुत सारा प्यार। और गाइस, मैं बाहर कहीं तो जा नहीं सकती, जाती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ ना कुछ आपको दिखाऊं, बट अभी घर पे ही हूँ तो बस यही सब मैं आपसे शेयर कर सकती हूँ, बाकी कुछ नहीं। बाकी आगे आगे बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग्स आएंगे। सो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट ब्लॉग के साथ बहुत जल्द मिलूंगी। टेक केयर गाइस, आई लव यू ऑल।